यार इतना टाइम हो गया यार, इतना ये मछली मिला है साला, इतने में कौन खाएगा कौन भागने जाएगा यार। ओ भाई ओ, मच्छी बेचोगे? नहीं। किससे पूछकर मच्छी मार रहे हो? फोन लगाऊं? उठवाओ तुम लोगों को। ए भैया है हाय हड़कावा था हमन के। मछली चाहिए ना? हाँ मच्छी चाहिए। रहा देख रहा है 8 घंटे से उड़ा रहा हूँ, खाने के लिए कि बेचने के लिए? मछली मार रहा हूँ इतने ठंड में। अरे चल बाल्टी में भर।